जो चोर सरस्वती माता की मूर्ति चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों को पैर से उड़ा के आग के खाई में गिरा देते हैं। तो चलिए देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसके देखने से पहले बेटा मुझे देख के इग्नोर मत करना। इस बार जो भी परीक्षा में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे दोस्त को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। इसका तो कचूम्बर बन गया।